हेलो गाइस, जय श्री राम। वेलकम बैक टू माय चैनल गांव का छोरा। आशा है आप लोग भी मेरी तरह मस्त होंगे, खुश होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे। तो कैसा लगा है दोस्तों आज का व्यू आपको? बहुत ही शानदार नज़ारा। ये हमारे गेहूं हैं। एक साइड पे कुछ थोड़े टाइम पहले के हैं, एक साइड पे थोड़े टाइम बाद के हैं। अच्छा नज़ारा। काफ़ी सुंदर नज़ारा।